साथियों नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रदीप बीइंग ए नेचुरोपैथिस्ट आपके सामने फिर हाजिर हुआ हूँ। आप सभी को सादर नमस्कार। साथियों मैंने जो पिछली वीडियो डाली थी और उसमें मैंने आपको मैसेज दिया था कि जो ये कोरोना वायरस है इसके मेजर 3-4 जो सिम्टम हैं। पहला जो सिम्टम है इन्फ्लुएंजा का, जुकाम का, कोल्ड का, और दूसरा सिम्टम है इसका थ्रोट में पेन, खारिश, कफ आना, हुफिंग होना, लाइक दैट। तो आज हम इस वीडियो में आपसे बात करेंगे कि कफ जो है एक कॉमन कफ है और एक कोरोना को लेकर के जो साथी आप इससे जोड़ रहे हैं। तो कफ का मैं ट्रीटमेंट आप साथियों को बताऊंगा। क्या है कि भी कोरोना का एक जो मुख्य जो काम है, जो वायरस आपकी बॉडी में जाता है तो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को इफेक्ट करता है और उसमें म्यूकस बना देता है, बलगम बना देता है। और बलगम के साथ साथ वो इतना ज़्यादा एक्सेस बना देता है कि वो बाहर नहीं आ पाता। उससे आपके तमाम जो ऑक्सीजन लेने के, कार्बन छोड़ने के जितने भी सोर्स हैं, जितने भी होल हैं, वो कंप्लीट ब्लॉक हो जाते हैं। तो देखिए नेचुरोपैथी में हम नंबर ऑफ द पेशेंट के ऊपर जो एस्थमेटिक पेशेंट हैं, कफ के जो पेशेंट हैं, इस प्रकार के तमाम तरह के रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित जितने भी केस होते हैं तो उसमें मोस्टली मैं अपने नेचुरोपैथिक सेंटर पे उनको ट्रीटमेंट देता हूं। तो मैं पहले आपको एक्यूप्रेशर बेस्ड एक चीज़ बताना चाहता हूं कि मैं डायग्नोस कैसे करता हूं कि उसके लंग्स में प्रॉब्लम है कि नहीं। तो साथियों आप देखेंगे, आप मेरे हाथ को और इन उंगलियों के बीच का जो जो पॉइंट में प्रेस कर रहा हूँ आप देख पा रहे होंगे, ये जो है ये आपके लंग्स का पॉइंट है। ठीक सेकंड हैंड में भी ये यहाँ पे है और सेम पाँव में भी यही पॉइंट है कि पाँव का जो हमारा हैंड के फिंगर का जो स्ट्रक्चर है, जैसे बिल्कुल मैंने सेंटर में इसको प्रेस किया, ऐसे जैसे यहाँ से जो मैंने प्रेस किया, ठीक इस प्रकार से पाँव में भी ये पॉइंट है। जब आप इसको प्रेस करेंगे और आपको कफ है, आपको सर्दी भी है, तो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में, लंग्स में कोई इन्फेक्शन है, तो ये पॉइंट आपको इंडिकेट करेगा, पेन करेगा कि हाँ आपको ये प्रॉब्लम है। तो ये हो सकता है कि भी पहले भी आपको प्रॉब्लम रही हो, तो कोरोना को लेकर के आप इससे ना जोड़ें। और कोरोना है तो भी आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे। जो इफेक्टेड कोरोना वायरस के जो इफेक्टेड लोग हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि भी ये 100% हमारा इफेक्टिव ट्रीटमेंट है कोरोना को लेकर के, लेकिन कफ का जो मैं ट्रीटमेंट बता रहा हूँ, म्यूकस का जो मैं ट्रीटमेंट बता रहा हूँ, यदि आप रूटीन में इसको प्रेस करेंगे, 1 घंटे तक आपको कुछ खाया पिया ना हो और ये प्रेस कर लिया है तो 1 से 1.5 घंटे आपको कुछ खाना पीना नहीं है। 15 से 20 बार इस पॉइंट को ऐसे प्रेस कर दें, इन पॉइंट्स को जो जो मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं। तो क्या आपका लंग्स का ये पॉइंट है, इससे आपके लंग्स जो है मजबूत हो जाएंगे। दूसरा आयुर्वेदिक बेस्ड ट्रीटमेंट है वैसे ही, लेकिन नेचुरोपैथी में अल्टरनेटिव थेरेपीज, अल्टरनेटिव मेडिसिन के थ्रू हम इम्प्लीमेंट करते हैं, क्लाइंट्स को, पेशेंट्स को हम देते हैं। क्या है कि 60% हम इसमें आंवला जो चूर्ण है उसको लेते हैं और 40% जो सौंठ है, जिसको आप जिंजर बोलते हैं, उसका जो चूर्ण है, इनको आप मिक्स कर लें 60-40 की रेशो में, और मिक्स करके आधा चम्मच सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आप लेंगे। आपको आपकी लंग्स में, आपकी बॉडी में जितना भी म्यूकस है, जितना ही बलगम है, वो धीरे धीरे जो है उसको वहाँ से पूरे दिन निकालना शुरू कर देता है और कंप्लीट निकाल देता है। हाँ, थोड़ा कफ आपका बढ़ जाता है, कफ की प्रॉब्लम आपकी बढ़ जाएगी, लेकिन जब तक बलगम आपके लंग्स पे रहेगा तो रहने नहीं देंगे। सेकंड क्या है कि आप लेट जाएं, बिल्कुल सीधा लेट जाएं और लेट करके जो हनी है, जिसको हम शहद बोलते हैं, 1 चम्मच पे डाल करके और उसको गटकना है, चाटना नहीं है, उसको अंदर डालना है। ऐसे बिल्कुल लेट करके अंदर डालना है, ऐसे अंदर जाना चाहिए, उसको गटकना है, चाटना नहीं। आप चम्मच को निकाल लेंगे और जितनी देर रोक सकें आप उसको रोकें। सलाइवा, आपके माउथ का सलाइवा से नहीं मिलना चाहिए। जब वो अंदर चला जाए, प्रॉपर आपके लंग्स पे जाएगा, उसकी क्लीनिंग करेगा। थर्ड, फिर आप उस शहद को चाट सकते हैं 1 मिनट के बाद, 1.5 मिनट के बाद, 2 मिनट के बाद चाटें। तो क्या है, इस प्रकार से शहद की जो तासीर होती है वो गर्म होती है। इस प्रकार से यदि आप 2 चम्मच ले लेंगे सुबह लेट करके, तो आपके लंग्स की वो क्लीनिंग कर देगा। नेचुरोपैथी में इसका थर्ड स्टेप होता है, हम लपेट देते हैं चेस्ट की, हम छाती की लपेट बोलते हैं उसको। उस पर गर्म पानी में उसको, कपड़े को भिगो करके, जो सूती कपड़ा होता है, अच्छी तरह गर्म पानी में भिगो करके हम छाती पे लपेट दे देते हैं। उसके ऊपर उसके
ऊनी कपड़ा डाल देते हैं, ये छाती की लपेट है। यदि आप ऐसा करेंगे, ये जो मैंने चीज़ें आपको ये 3-4 स्टेप बताए हैं, ऐसा आप करेंगे तो जितना भी कफ है वो निकल जाएगा। आपको कोरोना वायरस से डरने की जरूरत नहीं है, सावधानी बरतने की जरूरत है। तो साथियों, ये नेचुरोपैथी में ट्रीटमेंट है कफ को निकालने का। दूसरा, बहुत सारे लोगों को कफ हो जाता है, जनरल कफ जिसको हम बोलते हैं कि कोई मीठा खा लिया, ऊपर से पानी पी लिया, चिकना खा लिया, फैट ले लिया, फिर पानी पी लिया, लाइक हमने दही ले लिया, दूध ले लिया, कोई दूध से बनी हुई मिठाइयाँ ले ली, तो इनको लेते हैं, ऊपर से पानी पी लेते हैं, तो क्या है, घी से बनी हुई चीज़ें खाने के बाद कफ उनको आना शुरू हो जाता है। इसका ट्रीटमेंट क्या है, आप 1 गिलास पानी को गर्म करें, अच्छी तरह बॉयल करें, उसमें थोड़ा सा अदरक भी डाल लें। जब प्रॉपर बॉयल हो जाए तो आधा नींबू निचोड़ दें उसमें उबलते वक्त, और वो गर्म गर्म पानी पी लें, तो जितना भी कफ जहाँ जमा हुआ है तो वो निकल जाएगा। इसलिए आप ऐसा करें, कोरोना से ना डरें। और मैंने जैसे कहा, थर्ड जो सिम्टम होता है इसका, जो फीवर होता है, इस फीवर का ट्रीटमेंट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और मेरे पास बहुत सारे फ़ोन आए, जो मैंने पहला वीडियो कोरोना वायरस पे डाला तो सभी ने कहा सर आप इसको दोबारा से डालें और अलग अलग करके डालें। तो ये दूसरा वीडियो मैं आपसे साझा कर रहा हूँ। तो फिर भी इससे संबंधित कोई क्यूरी आपकी है तो कमेंट बॉक्स में जा करके आप क्यूरी कर सकते हैं, मुझे मेरे से कुछ पूछ सकते हैं। तो आप लोगों ने वीडियो को ध्यान से सुना, इसलिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और थैंक यू दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।